बस ये मेरी बाजू फंसा लो बस। हाँ बताओ, टाइट कर दो बस बस। लिटिल बिट एंगल आया। थोड़ा बना है। ये बढ़ गई, ये एंगल एनहांस्ड है। ये भी बढ़ गई। ये तो जब की बाजू टूटी है, ये ऊपर कम ही जाती है। हड्डी टूटी थी ना, बॉल टूटा था। हड्डी टूटी थी। मेन जो जोड़ होता है जॉइंट। एक्सीडेंट हुआ था आपका? हाँ जी। बाजू मेरी छोटी भी है, ये एक साइड की। एक्सीडेंट के बाद इतनी बाजू उठी थी? ना। मतलब ये एक्सीडेंट के बाद इतनी अब उठ रही है, पहले नहीं उठ रही थी इतनी। फर्स्ट टाइम ही। छोटी भी है ना। या हाँ नोटिसेबल है। अच्छा ठीक है, अब लेटो भले। शोल्डर में दर्द इसी के कारण है। हाँ जी, मिसअलाइनमेंट होती है मैम। इसीलिए तो आपके सिर में भी पेन जा रहा है। अरे मम्मा जी। अब देखिए उसको।
बेटर है पहले से। उठाओ कितना वाह, सामने अच्छा। से नहीं सामने ये से थे। ओह, लेंथ देखो तो आपकी हाँ। ये लेंथ देखो तुम मैम बराबर हो गई है, बराबर हो गया मैम। ये तो ये इतने साल हो गए। और उधर कितनी खुशी है। आपकी आंख भी बराबर हो गई है। हाँ आ देखो, वाह, वाह। ये तो मैं यहाँ तक ही नहीं जाती थी, अब तो ये पूरी जाएगी। वाह, फोन भी कर हो, ये तो बड़ा ही अच्छा हो गया। थैंक यू। और पूरी पूरी उठेगी अच्छी आएगी। ये बाजू पूरी आएगी। नेक्स्ट सिटिंग से मैम काफी बेटर हो जाएगा। बेटा मेरा 17 साल का हो गया, लेकिन ये उससे भी कोई 3-3.5 साल पहले का है ये मेरा। मतलब आज से ऑपरेशन हुआ था। 20-21 साल पहले की बात है। 20 और बल 21 बोल सकते हैं। 21 21 बाद ही ये मेरी आज फर्स्ट टाइम ये बाजू यहाँ तक गई है, और ये वाली इक्वल लग रही है। ठीक है, इम्पोर्टेंट है। बस थोड़ी सी रह गई है ना। हाँ। गर्दन का क्या हाल है? लंदन का भी काफी बेटर है। बहुत बहुत थैंक्स। ये वाला तो सारे घर के मेंबरों ने खुश हो जाना, क्योंकि मैं कहीं भी जाऊँ ना, कहीं भी फंक्शनों में या कहीं और भी, तो कहीं भी जाने से पहले तो मेरा वैसे ही रो निकल जाता है कि मैं मेरे से ना पोनी हो पाती है, तो फिर कहती हूँ कि बाल खुले छोड़ो चले जाओ, लेकिन अब ठीक है। मतलब तुसी अपनी पोनी पकड़ नहीं सी सकते। नहीं, कर लेती हूँ, पर लेकिन difficult- ये वाला हैंड यहाँ तक, तो इसी से करके, जैसे मैं कॉम बांधने या बाल या कॉम कर कुछ भी करना, तो इसी से ही सारा होता है। ये यहाँ तक, आज तो ये यहाँ तक भी जा रहा है। हाँ, ये नया हुआ है। नया हुआ हाँ। मतलब हाथ लंबा हो गया। नहीं, लंबे की बात नहीं है, कि खुशी की ये बात है कि Range कितने बढ़ साल गया। हो गए हैं कि ये कभी इमेजिन नहीं किया था कि ये मेरी कभी बाजू यहाँ तक की, और छोटी भी थी, हाँ है ना दिलशा? ठीक है। चलो मैम आज आप